आज जब सुबह मैं घर की सफाई कर रही थी तो मेरा बेटा मेरे पास आके बैठ गया और जब मैंने उससे कहा कि डोडो दिवाली आने वाली है, मैं सफाई कर रही हूँ, तो वो उदास हो गया। मैं उसकी उदासी का कारण समझ गई थी। दिवाली आने वाली है, हमारे लिए बहुत खुशियों का त्योहार है। और दूसरी ओर चिंता का विषय भी। दिवाली पर बहुत ज्यादा पटाखे चलते हैं जिनकी आवाज बहुत तेज होती है। इतना मेरा बच्चा सहन नहीं कर पाता और दुखी होकर एक जगह बैठ जाता है। वैसे तो मेरा बच्चा बहुत शैतान है, सारा दिन खेलता है, पर दिवाली के दिन ना तो वो खेलता है ना वो खाता है और ऐसे दुखी होकर बैठ जाता है। फिर क्या, मैंने सब ट्राई किया, कानों में रुई, घर की खिड़की दरवाजे बंद करना, पर कुछ भी नहीं हुआ। फिर फाइनली मिला मुझे डॉक्टर गोयल का स्ट्रेजा। ये हमारे बच्चे को तेज नॉइज से होने वाली एंजाइटी से काम एंड स्ट्रेस फ्री करता है। ट्रस्ट मी, इसे देना भी बहुत आसान है, बस कुछ बूंदे पानी के अंदर मिला दो या फिर बच्चों को डायरेक्ट भी दे सकते हैं। आप डॉक्टर गोयल की वेबसाइट पे जाकर फ्री अपॉइंटमेंट भी फिक्स कर सकते हैं, वो आपसे खुद कॉन्टेक्ट करेंगे। इजीली अमेज़न या डॉक्टर गोयल की वेबसाइट से परचेज कर सकते हैं। अब मेरा बच्चा डर के एक जगह नहीं बैठेगा, मेरे साथ खेलेगा कूदेगा और दिवाली हम साथ में सेलिब्रेट करेंगे। पेट पेरेंट्स की यही फीलिंग होती है, कोई भी त्योहार हो, कुछ भी हो, हमारा बच्चा हमारे साथ रहे और खुश रहे। पेट पेरेंट होने के नाते मैं ये सजेस्ट करूंगी कि आपको भी आपके बच्चे की दिवाली हैप्पी मनाना चाहिए। विश यू वेरी हैप्पी दिवाली इन एडवांस।